इमरान खान के हवाले से अब बहुत सी अफवाहों का बाजार जो है वो गर्म है। बहुत से व्लॉगर्स इस हवाले से अपना तजिया पेश कर रहे हैं और एक जो है अफवाहों का बाजार इस वक्त गर्म हो चुका है। इन खबरों में कितनी सदाकत है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जो है इमरान खान 9 मई के मुकदमात में उनकी दरख्वास्त जमानत को खारिज कर दिया गया है। इंसाद दहशतगर्दी की अदालत ने इन दरख्वास्त जमानत को खारिज किया है। किन बुनियादों पर इन जो है वो दरखास्तों को खारिज किया गया है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर डी चौक के लिए 7 दिसंबर को कॉल दे दी है। इस कॉल में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी और हुकूमत इसको किस तरह से काउंटर करने जा रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से हुकूमत क्या करने जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं फारूक जौहरी और आप देख रहे हैं फारूक जौहरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। बहुत अहम तरीन खबर है, बहुत अहम तरीन जो है मामलात इस वक्त पाकिस्तान में चल रहे हैं, इसके ऊपर आज हम आपसे बात करने जा रहे हैं। पहले हम बात करेंगे कि इमरान खान के हवाले से अब बहुत सी अफवाहों का बाजार जो है वो गर्म है। बहुत से व्लॉगर्स इस हवाले से अपना तजिया पेश कर रहे हैं और एक जो है अफवाहों का बाजार इस वक्त गर्म हो चुका है। इन खबरों में कितनी सदाकत है, इस हवाले से आज के व्लॉग में बात करेंगे और हम बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर डी चौक के लिए 7 दिसंबर को कॉल दे दी है। इस कॉल में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी और हुकूमत इसको किस तरह से काउंटर करने जा रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से हुकूमत क्या करने जा रही है? बहुत अहम तरीन हम आपको खबर देने जा रहे हैं। और तीसरी जानिब हम आपसे बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जो है इमरान खान 9 मई के मुकदमात में उनकी दरखास्त जमानत को खारिज कर दिया गया है। इंसाद दहशतगर्दी की अदालत ने इन जो है दरखास्त जमानत को खारिज किया है। किन बुनियादों पर इन जो है वो दरखास्तों को खारिज किया गया है, आज के व्लॉग में इस हवाले से भी हम आपको बहुत अहम तरीन खबर देंगे। लेकिन तमाम खबरों की डिटेल में जाने से पहले फारूक जौहरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आपको वक्त से पहले तमाम खबरें पहुंच सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से हमें जरूर आगाह कीजिएगा कि आपने हमारे व्लॉग को कैसा पाया है। तो बढ़ते हैं व्यूअर्स, आज पहले अहम तरीन स्टोरी की जाने। असल में ये एक अहम तरीन स्टोरी भी कह सकते हैं, लेकिन इसमें जो है बहुत ज्यादा अफवाहों का जो है वो बाजार गर्म है। बहुत ज्यादा जो है वो इस वाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। बहुत से आज व्लॉगर्स के व्लॉग मेरी नजरों से गुजरे हैं जिसमें इमरान खान के हवाले से दावा किया गया कि इमरान खान की जान को खतरा है या इमरान खान को जहर देने की तैयारी की जा रही है या इमरान खान को जहर दे दिया गया है। कुछ व्लॉगर्स ने तो यहां तक कह दिया कि इमरान खान अपना दिमागी तवाजुन जो है वो खो रहे हैं और इस वक्त उनकी जो है सेहत भी ठीक नहीं है। तो जब हमने अपने जराए से बात की, अपने जराए से राब्ता किया है, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि ये तमाम अफवाहें हैं, ये तमाम जो मामलात हैं, ये सिर्फ प्रोपेगेंडा की हद तक है। तहरीक इंसाफ के अंदरूनी ज़राए हमें बताया है कि इमरान खान इस वक्त खैरियत से हैं, उनकी सेहत भी ठीक है और तमाम जो इस वक्त अफवाहें चल रही हैं वो सिर्फ अफवाहें हैं। इमरान खान के हवाले से, उनकी सेहत के हवाले से ऐसा कुछ नहीं है जिसके ऊपर तशवीश की लहर दौड़े या फिर जिसके ऊपर जो है वो परेशानी हो। तो व्यूअर्स, ये तो इमरान खान के हवाले से हमने आपको बताया कि इस अफवाहों का बाजार गर्म है। इन अफवाहों में कितनी सदाकत है, कितनी हकीकत है, वो हमने जब अपने ज़राए से बात की तो ज़राए ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अंदरूनी ज़राए हैं, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि ये सिर्फ अफवाहें हैं। इमरान खान की जो सेहत है वो ठीक है। इमरान खान के जो मामलात हैं या इमरान खान को जहर देने की बात है वो इस वक्त ऐसा कुछ नहीं है और होना भी यही है क्योंकि एक नेचुरल बात है कि इमरान खान एक कौमी लीडर है, पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर है। इस वक्त सबसे ज्यादा वोट बैंक जो है वो इमरान खान को हासिल है, इमरान खान के पास है। इस तरह से इमरान खान को जो है वो नहीं जो है वो नुकसान पहुंचाया जा सकता, किसी तौर पर भी अवाम जो है इस हवाले से बर्दाश्त नहीं करेगी और सड़कों पर निकल आएगी। ऐसा जो है हुकूमत को बखूबी इल्म है।
और अफवाहें जो है वो सिर्फ अफवाहें ही हैं। और व्यूअर्स बढ़ते हैं अब अपनी पहली अहम तीन स्टोरी की जानिब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 7 दिसंबर को एक मरतबा फिर डी चौक जाने की कॉल दी है। असद कैसर के हवाले से ये बयान चल रहा है कि 7 दिसंबर को एक मरतबा फिर डी चौक जाया जाएगा। डी चौक में एक मरतबा फिर जो है वो धरना दिया जाएगा और भरपूर तरीके से जो है वो एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराया जाएगा। यानी कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लॉस्ट कॉल थी वो अभी तक चल रही है, प्रोलॉन्ग हो गई है। अब ये अपने दूसरे फेज में दाखिल होने जा रही है। डी चौक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भरपूर धरना दिया जाएगा और जरा इस बात का दावा कर रहे हैं कि इस मर्तबा सिर्फ फोटो शूट नहीं होगा बल्कि बाकायदा जो है वहां पर हाजिरी भी लगवाई जाएगी और बाकायदा जो है वहां पर कई दिन बैठने के जो है वो इंतजामात भी किए जाएंगे और अपने साथ जो है तमाम साजो सामान भी लेकर जाया जाएगा। और किसी तौर पर भी जो है कानून को खास तौर पे हदायत जारी की जा रही है कि कानून को किसी तौर पर भी हाथ में नहीं लिया जाएगा, किसी तौर पर भी तसादुम की तरफ नहीं जाया जाएगा। एहतजाज और धरना जो है वो पुरअमन तौर पर किया जाएगा और बानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई के लिए जो है वो भरपूर तरीके और भरपूर एहतजाज किया जाएगा और अपने मुतालबा के मनवाने तक जो है वहां बैठा जाएगा। लेकिन व्यूअर्स हुकूमत जो है इस वक्त इस तमाम सूरत हाल से बखूबी जो है उसको इल्म है। यही वजह है कि हुकूमत की जानिब से पंजाब असम्बली में भी उज़्मा कारदार हैं, रुकने पंजाब असम्बली हैं, पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन की रुकने असम्बली हैं। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी के हवाले से करारदाद जो है वो जमा करवा दी है। अब माजी में भी बहुत सी अटेम्प्ट्स हुई हैं, बहुत सी जो है चीज़ें इस हवाले से जो हैं वो की गई हैं, कोशिशें की गई हैं कि किसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगा दी जाए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम जो है वो मिटा दिया जाए। लेकिन 8 फरवरी के इंतखाबात में आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किस तरह से कम बैक किया, बल्कि सिर्फ बैट का निशान इनके पास नहीं था, हर निशान के ऊपर लड़ने वाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार था उन्होंने फतह हासिल की और बहुत से जो हल्के हैं वो बहुत बड़े सवालिया निशानात छोड़ गए। नताइज के हवाले से बहुत से नताइज जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इल्जाम आयद किया गया कि नताइज को तब्दील किया गया है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर 8 फरवरी को पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो है सियासी जमात बनकर सामने आई है। अब उनके ऊपर पाबंदी की एक मरतबा फिर अटेम्प्ट की जा रही है, एक मरतबा फिर जो है गौर फिक्र किया जा रहा है। हुकूमती थिंक टैंक जो है वो जमा है और वो कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर किसी तरह से पाबंदी लगाई जाए, लेकिन हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले अब तक जो है वो इसके ऊपर इंप्लीमेंट नहीं हो सका। और हमारे जराए भी इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि हुकूमत के जो अहम तरीन मुशीर हैं उन्होंने इस बात को भी कहा है कि आप इस पाबंदी से बाज रहे, बल्कि केपीके में जो गवर्नर राज के हवाले से कहा जा रहा है इस हवाले से भी हुकूमती मुशीरों और थिंक टैंक का ख्याल है कि ऐसा दरवाजा मत खोलें कि आने वाले मुस्तकबिल में या आने वाले दिनों में जो है इसका खुमियाजा जो है हमें भी भुगतना पड़े, इसलिए ऐसे दरवाजे को हरगिज मत खोला जाए। अब व्यूअर्स आखिरी स्टोरी की जानिब हम बढ़ते हैं। आखिरी स्टोरी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के 9 मई के 8 मुकदमा दरख्वास्त जमानत जो थी वो गुज़िश्ता रोज खारिज कर दी गई थी। अब इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने तफसीली फैसला जारी किया है। उन्होंने कहा है कि बानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही जो है वो 9 मई की साजिश जो है वो रची है। 7 मई से 9 मई तक जो है वो साजिश को रचा गया है। सबसे अहम तरीन नोट जो मेरी नज़र से गुजरा है, जो आपकी नज़र में करना चाह रहा हूं, वो ये था कि इसमें कहा गया है कि गवाहान मौजूद है और ये गवाहान जो है वो खुफिया पुलिस के अहलकार है जो कि पीटीआई वर्कर की सूरत में वहां पर मौजूद थे और उन्होंने अपने कानों से सुना कि इमरान खान ने 9 मई की साजिश को रचा है। बहरहाल ये जो खास तौर पर ये जो था वो मैं आपकी नज़र करना चाह रहा था कि ऐसा भी इस मुल्क में होता है और ऐसा भी जो है वो इस मुल्क में कई दहाइयों से चल रहा है कि किस तरह से जो है वो तमाम मामलात को जो है वो मोल्ड कर दिया जाता है, तमाम मामलों का जो रुख है वो तब्दील कर दिया जाता है। व्यूअर्स, आज मैंने आपको बहुत आम तरीन खबरें दी हैं बानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, क्या जो है वो अफवाहें इस वक्त गर्म हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो 7 दिसंबर को क्या करने जा रही है और पाबंदी के हवाले से भी हमने आपको बताया है। कल तक के लिए अपने मेज़बान अपने भाई फारूक जोहरी को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।